ड्राइवर के हालात देखिए, ये देखिए किस तरह से जो ड्राइवर है पूरे नशे में है और गाड़ी किस तरह से पलट देता है, जिसकी तस्वीरें। आपने नशा कर रखा है जी? जाता है और ड्राइवर ने नशा किया, नशा कर रखा है। नो फिर कैसे ट्रक कैसे पलटा है? ट्रक कैसे पलटा था? रोक मार दी सर। अच्छा, नशा कर रखा है। खड़ा भी नहीं होया जा रहा आपसे, इतना नशा कर रखा है आपने तो। फिर कैसे खड़े हूँ? ये चप्पल एक डाली हुई है, ये किसकी चप्पल उठा रही दूसरी? मेरी दो चप्पल डालोगे? सर ऐसी बात नहीं है। हाँ, कहाँ जा रहे थे आप? कहाँ जा रहे थे गाड़ी को लेके? गाड़ी लेकर अम्बाला। अम्बाला? कहाँ से आए थे? मैं यहाँ